أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما للذين كفروا قبلك عن اليمين وعن الشمال عزيز أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. صدق سورہ معارج کی آیات 36 سے 44 تک.
اور یہ پوری آخر تک کی آیتیں تلاوت کی گئیں, ترجمہ ہے. پھر کیا ہوا ہے منکروں پر, تیری طرف دوڑتے ہوئے آتے ہیں داہنے سے اور بائیں سے غول کے غول, کیا تما رکھتا ہے ہر ایک شخص اس میں سے کہ داخل ہو نعمت کے باغ میں, ہرگز نہیں ہم نے ان کو بنایا ہے جس سے وہ بھی جانتے ہیں. سو میں قسم کھاتا ہوں مشرقوں اور مغربوں کے مالک کی, تحقیق ہم کر سکتے ہیں کہ بدل کر لے آئیں ان سے بہتر اور ہمارے قابو سے نکل نہ جائیں گے. سو چھوڑ دے ان کو کہ باتیں بنائیں اور کھیلا کریں یہاں تک کہ مل جائیں اپنے اس دن سے جس کا ان سے وعدہ ہے, جس دن نکل پڑیں گے قبروں سے دوڑتے ہوئے جیسے کسی نشانی پر دوڑتے جاتے ہیں, جھکی ہوں گی ان کی آنکھیں, چڑھی آتی ہوں گی ان پر ذلت. یہ ہے وہ دن جس کا ان سے وعدہ کیا گیا تھا. سورہ معارج کی اس آخری آیات میں قیامت کے دن کافروں کے جو احوال ہوں گے, منکرین کو جو ذلت و رسوائی ہوگی, اللہ کا عذاب جو ان کو گھیرے گا, اس کا تذکرہ ہے. اور اس سورت کے پہلے رکوع میں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور قیامت کے واقع ہونے کی حقیقت کو بیان کیا گیا تھا, اور اس کے آخری حصے میں مومنین کے احوال جو قیامت کے دن ہوں گے وہ بھی بیان کیے گئے تھے, اور انسان کو اس کی حقیقت بھی بتلائی گئی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کن صفات کے ساتھ پیدا کیا ہے, کہ انسان بڑا جلد باز ہے, بے صبرہ ہے, جب اس کو خوشی اور فراخی نصیب ہوتی ہے, زندگی میں اچھے حالات اور اچھے دن ملتے ہیں تو وہ اللہ کا ناشکرہ ہو جاتا ہے, اور جب مصیبتیں اور پریشانیاں آتی ہیں تو بے صبری کا مظاہرہ کرتا ہے. لیکن جو لوگ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور قیامت کے دن کو یقین جانتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں اور اپنی نمازوں کے اوپر وہ ہمیشہ قائم رہتے ہیں, ان کے مالوں میں محتاجوں کا حق ہوتا ہے, غربا کی مدد کرتے ہیں, اور جو لوگ مانگنے والے محتاج ہیں ان کی بھی مدد کرتے ہیں, جو نہیں مانگتے ہیں ان کی بھی یہ لوگ مدد کرتے ہیں, اور آخرت کے دن کو یقین جانتے ہیں, اللہ کے عذاب سے ہمیشہ ڈرتے رہتے ہیں, اور ان کو اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ اللہ کا عذاب ایسی چیز ہے جس سے کوئی بچا نہیں سکتا, اور وہ اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرنے والے سوائے اپنے بیویوں کے. اور پھر اس کے بعد آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہوں گے جن کو اگر کوئی امانت دی جائے تو امانت داری کا مظاہرہ کریں, جب کوئی عہد کریں تو وہ عہد کی پابندی کریں, اپنے گواہوں پر قائم رہیں, یعنی اپنی گواہیوں پر قائم رہیں, اور ہمیشہ اپنی نماز کی فکر کرتے رہیں, نماز کی حفاظت کرتے رہیں. یہی وہ لوگ ہوں گے, اولئک فی جنات مکرمون, جن کو اللہ تعالیٰ عزتوں والی جنت میں داخل فرمائے گا. تو یہاں تک اہل ایمان کی صفات اور جنت میں جانے والوں کے احوال بیان کیے گئے تھے. اس میں خاص طور سے اس بات کو دو مرتبہ دہرایا گیا کہ شروع ہوا الا المصلین سے, سوائے نمازیوں کے, اور آخر میں بھی آیا والذین هم علی صلاتهم یحافظون, وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی ہمیشہ حفاظت کرتے رہتے. یہ درمیان کی جو صفات ہیں, غریبوں کا حق دیتے ہیں, مانگنے والوں کو بھی, نہ مانگنے والوں کو بھی, آخرت پر ایمان رکھتے ہیں, اللہ کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں, اپنی امانتوں اور عہدوں کی پابندی کرتے ہیں, یہ ساری صفات کے شروع میں بھی نماز کا ذکر ہے اور آخر میں بھی نماز کا ذکر ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اسلام میں نماز بہت ہی اہم ترین درجہ رکھتی ہے. لوگ چاہے کتنی ہی نیکیاں کریں, بہت سارے لوگ ہیں جو نماز تو نہیں پڑھتے لیکن وعدے کے پابند ہوتے ہیں,
ईमानदारी से काम करते हैं, तराजू बराबर तोलते हैं, मुलाजिमत पूरी ईमानदारी से करते हैं, हराम से बचते हैं, झूठ से बचते हैं, ये सब अच्छी सिफात है, लेकिन नमाज नहीं पढ़ते। ये सब अच्छी सिफात के साथ अगर नमाज भी उनके अंदर आ जाए तो फिर उनकी कामयाबी यकीन है। वो सारी अच्छी सिफात हैं, उसका अजर भी अल्लाह के पास मिल जाएगा, लेकिन नमाज को छोड़ देना जो गुनाह है उसका अजाब भी उनको भुगतना पड़ेगा। बहुत सारे लोगों को देखा जाता है, कहते हैं कि भाई हम सिर्फ नमाज नहीं पढ़ते तो क्या हुआ, नमाज पढ़ने वाले कौन से अच्छे हैं, एक सवाल आता है जहन में अक्सर, और गुफ्तगू के दरमियान में भी आता है, ये नमाज पढ़ने वाले भी ये कर रहे हैं, नमाज पढ़ने वाले चोरी कर रहे हैं, नमाज पढ़ने वाले फिल्म देख रहे हैं, नमाज पढ़ने वाले धोखा दे रहे हैं, नमाज पढ़ने वाले जिना कर रहे हैं, नमाज पढ़ने वाले शराब पी रहे हैं। वो सब गुनाह तो हैं ज़रूर, लेकिन नमाज ये एक बड़ी इबादत भी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी कुछ ऐसे लोग पाए जाते थे जो नमाज तो पढ़ते थे लेकिन बहुत सारे गुनाहों में भी मुलव्वस थे, चोरी भी करते थे, डाका भी डालते थे, बहुत सारे दूसरे गुनाह के काम भी करते थे। लोगों ने आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि अल्लाह के रसूल, फला फला शख्स ऐसा है जो नमाज भी पढ़ता है और ये गुनाह भी करता है, नमाज भी पढ़ता है ये गुनाह भी करता है, उनके गुनाह गिनवाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की शिकायत सुनी और फिर कहा कि अनकरीब नमाज उनको इन बुराइयों से रोकती है। इसलिए कि नमाज में खासियत है कि वो गुनाहों से रोकने वाली चीज़ है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है कि इन्नस्सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, बेशक नमाज गुनाहों से, फहश से और मुनकरात से रोकती। अब हमारे जहन में भी सवालात पैदा होते हैं, भाई ये सब है अहादीस में है, कुरान में है कि नमाज गुनाहों से रोकती है, फिर भी हम लोग भी नमाज पढ़ते हैं लेकिन गुनाह भी करते हैं। एक साहब को हमने देखा कि नमाज के बड़े पाबंद थे, कोई नमाज कोई जमात नहीं छोड़ते, मगर फिल्म देखने की भी आदत थी, और उस ज़माने में तो लोग थिएटर को जाके फिल्म देखते थे, ऐसा हर एक के मुट्ठी में फिल्म नहीं था, तो फिल्म को भी जाते थे दोस्तों के साथ, तो इंटरवल में जाके नमाज पढ़ जाते थे, नमाज नहीं छोड़ते थे, और फिर देखा गया कि आखिरी उम्र में वो नमाज ही की बरकत थी कि फिल्म भी छूट गया और जो दूसरे गुनाहों की आदत थी वो भी छूट गई। तो नमाज में है खासियत कि वो गुनाहों से रोकती है, और फिर आदमी का दिल, उसका ज़मीर यकीनन मलामत करता है कि मैं नमाज भी पढ़ता हूँ और ये गुनाह भी करता हूँ। तो नमाज की तासीर ऐसी है कि आदमी एक ना एक दिन गुनाह को छोड़ देता है। आप यहाँ देखिए कि इन आयात में अल्लाह ताला ने अहले जन्नत की जो खसूसियात गिनवाई है, इल्लल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम दाइमून, सिवाय नमाजियों के जो हमेशा अपनी नमाज पर कायम रहते, दाइम मुस्तकिल नमाज पढ़ने वाले, एक आध वक्त की नमाज पढ़ दिए, एक आध वक्त की छोड़ दिए नहीं, जुम्मे को जुम्मा पढ़े फिर हफ्ता भर छोड़ दिए नहीं, दिन में एक दो वक्त की नमाज़ें पढ़े दो चार वक्त की छोड़ दिए ऐसा नहीं, पूरे पांच वक्त की नमाज दरकार। कभी कभी हम लोग, चूँकि हमारा समाज ऐसा है, हमारे घराने हमारे ख़ानदान ऐसे हैं जिनमें अक्सरियत नमाज पढ़ने वालों की नहीं है। अब देखिए, मुसल्ली जो आते हैं मस्जिद में, एक आध घर से एक आध आदमी आता, बहुत कम घराने ऐसे हैं जहाँ के पूरे घर के लोग मस्जिद पर, वाली साहब भी आए बच्चे भी आए, ऐसा एक आध घराना आपको मिले, वरना बाबा आते हैं तो बेटे गायब, एक आध बेटा आता है तो बाकी उसके भाया और उसके वालिद गायब, एक आध चिचा आए तो बाकी घर के लोग गायब, तो पूरे लोग नमाजी नहीं हैं। नतीजा ये है कि एक आध वक्त की हम नमाज़ पढ़ लेते हैं तो हम समझते हैं कि हम तो अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, हम तो नमाज़ पढ़ के आए, क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग तो एक वक्त की नमाज भी नहीं पढ़ते। अब लोगों को नेकी करने का शौक़ है और अल्लाह ताला ने आदमी की ज़िंदगी को अपने कंट्रोल में रखा, हर एक को मसायब आते हैं, परेशानियाँ आती हैं, मौत और हयात से दो चार होता रहता है,
हमेशा खुशी इंसान को नहीं मिलती, कुछ दिन खुशी के आते हैं, कुछ दिन गम के आते हैं, और जब गम आते हैं, मुसीबतें आती हैं, तो आदमी को याद आता है कि मुझे अल्लाह को खुश करने के लिए भी कुछ करना चाहिए। क्या करेंगे? अब फजीलत बता दी गई कि जो लोग मस्जिद बना दिए, इन्नमा यामुरु मसाजिद अल्लाह मन आमना बिल्लाह वल यौमिल आखिर, यकीनन मसाजिद को वही लोग बनाते हैं जो आखिरत पर और अल्लाह पर ईमान रखते हैं। हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई मस्जिद बना दिया तो क़ियामत के दिन जन्नत में उसको घर मिलेगा, जन्नत में उसका घर बना दिया जाता है। चलो अपन मस्जिद बना देंगे, बना दे रहे हैं लोग मस्जिद, कितनी मस्जिदें बन गई, हर मस्जिद बड़ी खूबसूरत है, साफ सुथरी है, बेहतरीन कालीन बिछे हैं, नरम नरम। अब देखिए हम यहाँ बैठे हैं, कितने अच्छे कालीन बिछे हैं, उस पर फिर फर्श है, सफ़ेद फर्श है, फ्लोरिंग कुछ कम कीमती है, पॉलिश स्टोन, फ्लोरिंग खुद इतनी कीमती है कि उस पर मस्जिद जाने वाज की ज़रूरत भी नहीं, फिर जाने वाज है, फिर बोले नहीं कालीन होना चाहिए, फिर बोले नहीं सफ़ेद फर्श का इंतज़ाम होना चाहिए, तो सफ़ेद चांदियाँ बिछाई गई, बेहतरीन रूफ, दीवारें, कलर, पेंटिंग, डिज़ाइन, क्या नहीं है मस्जिदों में, तारत खाने, आलिशान तारत खाने, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, उन तमाम लोगों को जो इस कार्य खैर में हिस्सा लेते हैं। लेकिन हम लोग मस्जिद बना के छोड़ दे रहे हैं, कितने मस्जिद बनाने वाले हैं जो खुद नमाज नहीं पढ़ते। बात असल ये है कि नमाज पढ़ना है अल्लाह के पास, मस्जिद बनाने की फजीलत अपनी जगह है, लेकिन नमाज छोड़ने का गुनाह भी अपनी जगह है। हम मस्जिद बना के जिम्मेदारी से सुबुकदोश नहीं हो सकते कि हमने मस्जिद बना दी थी इतने सारे। अब जैसा फजीलत हमको बताई जाती है, भाई आप एक मस्जिद बना दो, क़यामत तक उसमें नमाज पढ़ी जाती रहेगी तो आपको सवाब मिलता रहेगा, बहुत अच्छी बात है, सवाब मिलेगा यकीनन। लेकिन आपके ऊपर जो जाती तौर पर नमाज फर्ज थी उसकी पूछ बहरहाल होगी, उसकी पूछ बहरहाल होगी। हम बहुत सारे बच्चों को तालीम दिला दिए, डॉक्टर बना दिए, इंजीनियर बना दिए, बहैसियत बाप के हम अपने बच्चों को डॉक्टर, इंजीनियर, बड़े बड़े डिग्रियां दिला देते, लेकिन हमारी डिग्री क्या है? हर एक को उसकी जाती डिग्री जैसा दुनिया में काम आती है, ऐसे ही आदमी को उसकी जाती इबादत क़यामत के दिन जरूरी है, और ये फरीजा है अल्लाह ताला की तरफ से। इस फरीजे को छोड़कर हम दूसरों को नमाज पढ़ता हुआ देख के खुश हो जाने से काम नहीं चलने वाला, मस्जिदें अच्छी अच्छी देख देख के खुश होने से काम नहीं चलने वाला, मस्जिद के खूबसूरत मीनार बना के गैरों के ऊपर हम धाग नहीं जमा सकते कि हमारी मस्जिदें देखो तुम्हारे मंदिर क्या, हमारी मस्जिद इतनी शानदार है, अल्हम्दुलिल्लाह आप बना दिए मस्जिद बहुत अच्छा है, लेकिन आप जब तक उसमें नमाज नहीं पढ़ेंगे मस्जिद का सवाब किसको मिलेगा? असल मसला है नमाज पढ़ने का। मैं अक्सर ये सोचता हूँ जब कभी शहर में इधर उधर से गुजरना होता है, एक से एक शानदार मस्जिद बन रही है, लेकिन जाके देखो तो फिर वो दो सफ तो हैं अल्हम्दुलिल्लाह, पिछला सारा हिस्सा खाली, फर्स्ट फ्लोर खाली पड़ा है, सेकंड फ्लोर खाली पड़ा है, मुसल्ली ही नहीं। अब वो जुम्मे को रमज़ान में और ईद में भरने वाली मस्जिद, सिर्फ जुमा रमज़ान और ईद में नमाज फ़र्ज नहीं है, नमाज तो हर पांच वक्त की नमाज फर्ज है। जितना मजमा जुमा में नमाज पढ़ता है उतना मजमा फजर में होना चाहिए, उतना मजमा जोहर में होना चाहिए, असर में होना चाहिए, मगरिब में होना चाहिए। एक सवाल मेरे जहन में दो चार दिन से आ रहा है, जैसा हिंदुस्तान का माहौल चल रहा है, हम लोग हुकूमत से और पूरे मीडिया में एक बहस चल रही है रवादारी के तल्लुक, मुल्क में रवादारी खत्म हो गई, हिंदू मुसलमान आपस में एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं, खासतौर से हिंदू लोग मुसलमानों को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है, कोई गाय का गोश्त खा लिया उसको मार डाल रहे हैं, और किसी पे इल्ज़ाम लगा के उसको मार डाल रहे हैं, और बोल रहे हैं कि तुम हिंदू बन जाओ तो मुल्क में रहना वरना पाकिस्तान चले जाओ, जिसको गाय का गोश्त खाना है वो पाकिस्तान चला जाए, ऐसी बातें चल रही हैं। और हम ये उम्मीद लगा के बैठे हैं कि हमने हज़ार साल हुकूमत की, कभी इनके ऊपर तनकीद नहीं की, और आज 50-60 साल की हुकूमत में ये लोग हमारे ऊपर इतना जुल्म कर रहे हैं। बात सही है अपनी जगह,
दुनिया के त्यौहार से और हमारे उनके आपस में रहने और रिश्ते और ज़रूरियात के त्यौहार से बात सही। लेकिन मेरे जहन में जो सवाल है वो ये है कि हम तो गैरों से रवादारी की उम्मीद रखते हैं, लेकिन हम जिसका कलमा पढ़ते हैं हम उसके साथ कितनी देर रवादारी बरत रहे हैं? अल्लाह के अहकाम हम कितने मान रहे हैं? अल्लाह के रसूल के अहकाम हम कितने मान रहे हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारा ताल्लुक तो एक उम्मती और पैगंबर का ताल्लुक है। या तो रवादारी नहीं, या तो ईमानदारी की ज़रूरत है, इत्तेबा की ज़रूरत है। अल्लाह ताला ने इत्तेबा करने का हुक्म दिया है और हम लोग मानने के लिए तैयारी नहीं। कल एक मैसेज आया कि जामे निज़ामिया से फतवा लिया है पुलिस ने, साउथ जोन पुलिस ने फतवा लिया है कि इस्लाम में बाजा बजाना, गाने गाना, शादी ब्याह के अंदर डांस करना, लड़कियों और औरतों को ला के नचाना जायज़ नहीं है, हराम है। अब वो फतवा बता के पुलिस वाले मुसलमान कौम को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे कर। क्या मुसलमान को नहीं मालूम ये सब हराम? कौन सा ऐसा मुसलमान है जिसको नहीं मालूम है कि नाच हराम है, गाना हराम है, लड़कियों का लाके हमारे शादी खानों में नचाना हराम है, आतिशबाजी हराम है? एक मुसलमान भी ऐसा है जो इसको जायज़ और हलाल समझता है? सब हराम समझता है, फिर भी धड़ल्ले से करते। हमारी रवादारी है अल्लाह रसूल के साथ? हम कितने रवादार हैं अपने खुदा और रसूल के साथ? जब हम अपने अल्लाह और रसूल के फरमा बरदार नहीं है, रवादार नहीं है, तो फिर दूसरी कौम से हम रवादारी की क्या उम्मीद? हमको तो अपने खुदा और रसूल का रवादार होना चाहिए, लेकिन ये रवादारी नहीं। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो लोग ईमान वाले हैं, नमाजों को कायम करते हैं, अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम दाइमून, पांच वक्त की नमाजों के अलावा भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजीद नवाफिल पढ़ा करते थे, और जब कोई परेशानी आ जाती, कोई प्रॉब्लम आ जाता, तो आप मस्जिद की तरफ जाते, वजू करते, नमाज पढ़ते थे। बीमार हो गए तो आप नमाज पढ़ते थे, बाद में इलाज करते थे। हम लोग पहले इलाज करते हैं और इलाज के चक्कर में नमाज छोड़ देते हैं। खुशी हो गई, शादी है, कई दिन भागते फिर रहे बाजारों में चक्कर मारते, अरे आप नमाज में नहीं थे, शादी है भाई की, मसरूफ हूं मैं, ऐसे मसरूफ है आपको मसरूफियत में नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद कहाँ नहीं? आप शॉपिंग के लिए सिटी जाते हैं, कदम कदम पे मस्जिद है, फिर आप नमाज कैसे छोड़ सकते? ये है हमारा हाल चाल। तो जब तक कि हम नमाज के पाबंद नहीं बनेंगे, जन्नत में जाने का सवाल ही पैदा नहीं। इसके बाद काफिरों का जिक्र है, वल्लज़ीनहुम अला सलातिहिम युहाफिज़ून, आखिरी में भी वही लोगों का वस बयान किया गया है जो हमेशा अपनी नमाज की हिफाजत करते हैं। उलाइका फी जन्नतिम मुकरमून, इन लोगों को जन्नतें मिलेंगी, इज्जत वाली जन्नतें। फिर इसके बाद फमा लिल्लज़ीन कफरू क़िबलक मुहतिईन, ये काफिरों को क्या हो गया है, मुनकिरों को, कि आपकी तरफ दौड़े चले आते हैं। मुनकिरीन मुशरिकीन मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे, क्या काम के लिए आते थे? आपका इनकार करने के लिए। मुसलमान भी आते थे, काफिर भी आते थे हुजूर के पास। काफिर आके सवालात करते थे, टेढ़े मेढ़े सवाल, आप ही छे अल्लाह के नबी, अल्लाह को आपके सिवा कोई नहीं मिला, नऊज़ु बिल्लाह, आप तो हमारी तरह खाते पीते हैं, बीवी बच्चे रखते हैं, हंसते बोलते हैं, बाजारों में चलते हैं, आपको अल्लाह ने क्यों नबी बनाया? कोई बड़ा आदमी होता, सरदार होता हमारी कौम का, पैसे वाला होता, जिसके पास कसीर औलाद है, माल है, सोना चांदी है, उन्हें आके बोलता कि हम अल्लाह के नबी हैं तो हम उसकी बात मान लेते, आपकी बात हम कैसे माने? फमा लिल्लज़ीन कफरू क़िबलक मुहतिईन, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये काफिरों को क्या हो गया है कि दौड़े चले आते हैं आपकी तरफ? अनिल यमीन व अनिल शिमाल इज़ीन, और गोल के गोल बना के, कभी दाएं जानिब से, कभी बाएं जानिब से आपके पास आते हैं दौड़ दौड़ कर। अयतमाउ कुल्लु मरीम मिनहुम अन यदखल जन्नत नईम, ये पब्लिक खूब जमा होना, ग्रुप के ग्रुप बनना, खूब हंगामा करना, और ये समझना कि हम जन्नत में जाने वाले, ये काफिरों का बस बयान किया। सिर्फ मजमा जमा करके हंगामा आ रही करना जन्नत में जाने का सर्टिफिकेट नहीं दिला सकता, ये तो काफिरों का वस्फ है।
कि खूब ग्रुप के ग्रुप जमा होते थे और उनको एग्जाम रहता था कि देखो हमारे बाप दादा सब बुतों की पूजा करते हैं और हम भी बुतों को मानने वाले हैं और हम काबे को अल्लाह का घर समझते हैं, लेकिन ये बुतों के जरिए ही हम अल्लाह तक पहुँच सकते हैं। हम तो ज़माने से यही देखते आ रहे हैं पैदा हुए जब से। अब आके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि अल्लाह को एक मानो, हम कैसे माने? हम सच्चे हैं, हम जन्नत में जाएंगे। वो जाम था उनका। और आप देखेंगे सीरत के वाक़ियात पढ़ेंगे तो काबे का गिलाफ पकड़ के दुआ भी करते थे। बदर के मौके पर अबू जहल ने काबे का गिलाफ पकड़ के दुआ की थी कि ए रब्बे काबा, हम में और मोहम्मद में जो हक पर है उसको फतेह नसीब फरमा और जो नाहक पर है उसको जलील और खार करके तबाह कर। तो बात तो साफ थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक पर थे और ये काफिर नाहक पर थे। अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद फरमाई, काफिलों को जलील और रुस्वा किया, शिकस्त दोचार किया, मुसलमान कामयाब हुए। तो अक्सर बातिल परस्तों को भी ये जाम होता है कि हम हक पर, और इसी वजह से वो इस बात की उम्मीद लगाते रहते हैं कि हम भी जन्नत में जाने वाले, हम ही जन्नत में जाएंगे, हम भी नहीं, हम ही जन्नत में जाएंगे, हम हक पर, हम जन्नत में जाएंगे। कुल्लु मरीम मिनहुम मन यदखुला जन्नत नईम, हर ग्रोह ये समझता है कि वो जन्नतों में जाएंगे, अल्लाह की नेमतों वाली जन्नत में। कल्ला, हरगिज़ ऐसा नहीं होगा। इन्ना खलकनाहुम मिम्मा यालमून, बेशक हमने इन लोगों को बनाया है और ये लोग जानते हैं कि हम इनके बनाने वाले हैं। फला अक़सिमु बिरब्बिल मशारिक़ि वल मग़ारिब इन्ना लक़ादिरून, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए कि मैं कसम खाता हूँ मशरिकों के रब की, मग़रिबों के रब की, मशारिक़ि वल मग़ारिब, हम जिस बस्ती में भी कहीं रहते हैं दुनिया में, कोई भी आदमी कहीं किसी बस्ती में रहता है तो उस बस्ती में एक मशरिक़ है एक मग़रिब है। इधर मशरिक़ से सूरज तुलू हुआ, मग़रिब में ग़ुरूब हो गया, मशरिक़ और मग़रिब तो एक ही है, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, मशारिकी वल मगारिब, मशरिकों का मालिक मगरिबों का मालिक। अगर आप साइंस सोशल स्टडीज़ वगैरह जानते हैं तो आपको पता है कि जो गोल दुनिया गर्दिश कर रही है तो हर लम्हा ज़मीन का एक हिस्सा सूरज के सामने आता जा रहा है और दूसरा हिस्सा पीछे जाता जा रहा है। हर लम्हा एक हिस्से में मशरिक हो रही है, एक हिस्से में मगरिब हो रही है। तो ये दुनिया के एतबार से, कायनात के एतबार से अल्लाह ताला ने फरमाया कि कायनात में जहाँ कहीं भी मशरिक हो रही है, जहाँ कहीं भी मगरिब हो रही है, पूरी कायनात के मशरिक व मगरिबों का मालिक अल्लाह ही है। फला उक्सिमु बिरब्बिल मशारिक वल मगारिब इन्ना लकादिरून, और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक हम पूरी ताकत व कुदरत रखने वाले हैं। अला नुबद्दिल खैरन मिनहुम वमा नहनु बिमसबूकीन, और हम तो इनसे बेहतर बदल के इनको लेकर आए। इशारा इस तरफ है कि दुनिया में इनको हमने पैदा किया, इनको मालूम है कि हमने पैदा किया है, और फिर मर जाएंगे ये लोग तो हम दोबारा इनको जिंदा करेंगे। वमा नहनु बिमसबूकीन, और हमारे कंट्रोल से बाहर जाने वाला कोई हो ही नहीं सकता। अब तो ऑनलाइन का ये ज़माना है, इंटरनेट का, हर सिटीजन का डाटा ऑनलाइन अवेलेबल हो रहा है। आधार कार्ड के जरिए से हर एक को ऑनलाइन मरबूत कर दिया जा रहा है। आप कब पैदा हुए, कौन से स्कूल में पढ़े, कब टेंथ पास करे, फिर उसके बाद तालीम कहाँ तक हासिल करे, फिर क्या मुलाजिमत कर रहे हैं, कब आपकी मुलाजिमत मिली, कब पैदा हुए, कब बड़े हुए, कितने बार बाहर गए आए, कितने पासपोर्ट, सारे डिटेल्स ऑनलाइन हो गए हो जाएंगे चंद दिनों में। आप कैसा नाम मारे, डेट ऑफ बर्थ मारते पूरा डाटा खुल के सामने आ जाए, आपकी सेहत के बारे में, आपके इलाज के बारे में, आपकी मुलाजिमत के बारे में, आपकी आमदनी के बारे में, आपकी जायदाद के बारे में, आपकी तालीम के बारे में, पैदाइश से मौत तक कोई तफसील आपकी दुनिया से छुपी हुई नहीं होगी। खाली आधार कार्ड नंबर मानने की जरूरत नहीं। दुनिया में जब हर चीज़ एक दूसरे से मरकूज हो रही है, अल्लाह ताला के पास इससे ज़्यादा बड़ा सर्वर है, बड़ा इंटरनेट है, बड़ी टेक्नोलॉजी है, उसी को कुदरत कहते हैं। उसने थोड़ा सा इल्म दिया तो इंसान इतने करिश्मे दिखा रहा है, वो तो तमाम कुदरतों का मालिक है। इन्ना लकादिरून अला नुबद्दिल खैरन मिनहुम वमा नहनु बिमसबूकीन, कोई हमारे कंट्रोल के बाहर जा नहीं सकता। फज़रहुम यखूज़ू व यलअबू हत्ता युलाकू यौमहुम अल्लज़ी युअदून, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको छोड़ दीजिए, थोड़े दिन ढील दे दीजिए,
ये लोग मनमानी कर लें, खेल कूद में अपनी जिंदगी गुजार लें, हंस बोल के कुछ जी लें, बहुत जल्द इनको वो चीज दरपेश होगी जिसका हमने इनसे वादा किया, यानी कयामत आएगी, मौत आएगी, हमारे पास हाजिर किए जाएंगे, ये हमारे से बच के जा नहीं सकते। यौम यखरजून मिनल अजदाथ सिराअन कअन्नहुम इला नुसुबिन युफिदून, जिस दिन निकल पड़ेंगे कब्रों से दौड़ते हुए जैसे किसी निशानी पर दौड़ते चले जाते हैं। खौशियतन अबसारुहुम तरहकुहुम दिल्ला, इनकी नजरें नीची होंगी गड़ी हुई और इनके ऊपर जिल्लत और रुसवाई छा रही होगी। ज़ालिकल यौमुल लज़ी कानू युअदून, ये है वो दिन जिसका इनसे वादा किया गया। ये हकायक हैं जो कुरान मजीद में बहुत ख़ास अंदाज में अल्लाह ताला ने कहे। अब आप अल्लाह के इस कलाम का जो उसलूब है, जो तरीका है, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह ताला कितनी कुदरत के मालिक हैं और उनको क्या कुछ नहीं मालूम। अजल से अबद तक का सारा इल्म अल्लाह को है। अब हमको भी जानना पड़ेगा कि अजल किसे कहते हैं, अबद किसे कहते हैं, हमारी अकल में आना मुश्किल है, लेकिन अल्लाह के पास सारी चीज़ों का इल्म है। और हमारा जो मुस्तकबिल है, आइंदा क्या हालात हमको पेश आने वाले हैं, हमारे आमाल कैसे अल्लाह के पास पहुंच रहे हैं, उसकी बुनियाद पर अल्लाह के पास हमारा क्या फैसला होने वाला है, ये सब कुछ अल्लाह ताला को मालूम है। अल्लाह ने अपने कलाम के ज़रिए, अपने रसूल के ज़रिए इंसानों को आगाह कर दिया। अब हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम अपने आमाल का जायज़ा लें, नमाज की पाबंदी करें, ईमानदारी को अपनाएं, अल्लाह के रसूल की सुन्नतों को अपनी ज़िंदगियों में लाएं और फिर इसके बाद अल्लाह की जन्नत का हम इंतज़ार करें। ये किए बग़ैर अगर हम जन्नत का इंतज़ार करेंगे, जन्नत के तमन्ना करेंगे, तो ये बेवकूफ़ी के सिवा कुछ नहीं हो सकता। अल्लाह ताला मुझे और आपको कुरान मजीद के पढ़ने, समझने, अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.